तो आर्ट साउंड की परिभाषा की बात करते हैं। आर्ट साउंड वे साउंड हैं जो प्रत्येक आर्ट साइकिल के दौरान आर्ट की मैकेनिज्म एक्टिविटी द्वारा उत्पन्न होता है। आर्ट साउंड वे साउंड है जो प्रत्येक आर्ट साइकिल के द्वारा होने वाली आर्ट की मैकेनिज्म एक्टिविटी द्वारा उत्पन्न होता है। किसके द्वारा उत्पन्न होता है? आर्ट की मैकेनिज्म एक्टिविटी के द्वारा उत्पन्न होता है। ये इसकी परिभाषा होगी। अब बात करते हैं हाउ टू आर्ट साउंड एयर प्रोड्यूस। आर्ट साउंड कब कब प्रोड्यूस होता है, मतलब आर्ट साउंड ये कब कब उत्पन्न होता है। नंबर 1 की बात करें तो क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शन ऑफ, सबसे पहले आर्ट चैम्बर्स के माध्यम से बल्ब प्रवाह होता है, मतलब आर्ट चैम्बर्स के द्वारा जब बल्ब प्रवाह होता है के माध्यम से जब बल्ब प्रवाह होता है तब होता है। पर एक बार वापस रिवाइज कर ले। आर्ट चैम्बर्स के माध्यम से बल्ब का प्रवाह होता है, मतलब आर्ट चैम्बर के द्वारा जब बल्ब का प्रवाह होता है तब क्या होता है? ये उत्पन्न होता है आर्ट साउंड। नंबर 2 की बात करके कॉन्ट्रैक्शन ऑफ कार्डियक मसल। जब कार्डियक मसल के क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शन मतलब संकुचन होता है तब ये उत्पन्न होता है। नंबर 3 की बात करें क्या होता है? क्लोज ऑफ वॉल्स ऑफ हार्ट। जब हार्ट के वॉल्स होते हैं वो क्लोज होते हैं तब ये उत्पन्न होता है हार्ट साउंड। अब बात करते हैं टाइप ऑफ हार्ट साउंड। हार्ट साउंड सबको मालूम है कि कितने टाइप्स के होता है हार्ट साउंड? 4 टाइप्स के होते हैं, S1, S2 और S3 और S4। एस का यहाँ मतलब होता है साउंड, है ना। जैसे मान लो S1 साउंड हो गया, S2, S3, S4, ये कितने 4 टाइप्स के साउंड होते हैं, S1, S2, S3। तो हम अब चर्चा करते हैं S1 साउंड क्या होता है। ये साउंड एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्स के क्लोज होने पर प्रोड्यूस होता है। ये क्या होता है? एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्स के क्लोज होने पर प्रोड्यूस होता है। मतलब ये एंट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल किसे कहते हैं इसके बारे में चर्चा करते हैं। ये बाइकस्पिड वॉल एंड ट्राइकस्पिड वॉल क्लोज होने पर ये प्रोड्यूस, मतलब बाइकस्पिड वॉल व ट्राइकस्पिड वॉल को क्या कहते हैं? एंट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्स कहते हैं। अब एक बार वापस चर्चा कर लेते हैं। एंट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल किसे कहते हैं? बाइकस्पिड वॉल एंड ट्राइकस्पिड वॉल को क्या कहते हैं? एंट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल कहते हैं। ठीक है। जब बाइकस्पिड वॉल एंड ट्राइकस्पिड वॉल क्लोज होने पर क्या होता है? S1 यानी साउंड 1 प्रोड्यूस होता है। ठीक है। अब बात करते हैं ट्राइकस्पिड वॉल। ये ट्राइकस्पिड वॉल कहां प्रेजेंट होता है? राइट साइड के अंदर प्रेजेंट होता है, हार्ट के अंदर। और बाइकस्पिड वॉल की बात करें, ये कहां प्रेजेंट होता है? बाइकस्पिड वॉल हार्ट की लेफ्ट साइड में प्रेजेंट होता है। ठीक है। अब ये सोमेटिक कॉन्ट्रैक्शन पीरियड द्वारा प्रोड्यूस होता है। ये कब प्रोड्यूस होता है? S1 साउंड ये होता है सोमेटिक कॉन्ट्रैक्शन पीरियड के द्वारा प्रोड्यूस होता है S1 साउंड, यानी साउंड 1 प्रोड्यूस होता है। ठीक है। अब ये S1 साउंड स्पोकन वर्ड लब से मिलता जुलता है। इसका मतलब ये होता है कि S1 साउंड है ना, ये स्पोकन वर्ड लब से मिलता जुलता है। मतलब इसकी धड़कन को क्या कहते हैं? लब कहते हैं। ये लब है ना, ये किससे मिला हुआ? S1 साउंड स्पोकन वर्ड, यानी वर्ड का मतलब होता है शब्द होता है। ठीक है। लब से मिलता जुलता है ये। ठीक है। S1 साउंड स्पोकन वर्ड लब से मिलता जुलता साउंड है। ठीक है। अब ये लॉन्ग और लो पिच साउंड होता है। ये क्या होता है? लॉन्ग यानी लंबा और लो पिच साउंड होता है। अब बात करते हैं इसे क्या करते हैं? स्टेथोस्कोप द्वारा सुना जाता है। किसके द्वारा? स्टेथोस्कोप द्वारा सुना जाता है इसे। ठीक है। ये एक मेथड है। ठीक है, ये विधि है। अब बात करते हैं नेक्स्ट S2 साउंड की बात करते हैं। ये क्या है? S2 साउंड ये सेमी लूनर दोनों वॉल्स के क्लोज होने पर ये क्या होता है? प्रोड्यूस होता है। मतलब ये सेमी नूलर दोनों वॉल्स क्लोज होते हैं तो तब ये S2 साउंड प्रोड्यूस होता है। ये कब होता है? सेमिनुलर के दोनों वॉल्स क्लोज होते हैं तब ये आर्ट साउंड 2 प्रोड्यूस होता है। अब सेमिनुलर वॉल किसे कहते हैं? सेमिनुलर वॉल किसे कहते हैं?
एरोटिक एंड पल्मोनरी वॉल्स को क्या कहते हैं? एरोटिक एंड पल्मोनरी वॉल्स को क्या कहते हैं? सेमिनुलर वॉल्स कहते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं ये स्पोकन वर्ड डब से मिलता जुलता है। इसकी S2 साउंड है ना, उसकी आवाज है ना, किससे मिलती जुलती है? ये स्पोकन वर्ड यानी शब्द डब से मिलती जुलती है। अब नेक्स्ट बात करते हैं इसे इसे इस साउंड किसके द्वारा सुना जाता है? हम इसको स्टेथोस्कोप द्वारा सुनते हैं। S1 साउंड की तरह ही इसे स्टेथोस्कोप द्वारा सुनते हैं S2 साउंड को ही। अब इसका टाइम पीरियड की बात करते हैं, कितना होता है? 0.1 टू 0.14 सेकेंड होता है। इसका टाइम पीरियड कितना होता है? मतलब इसका टाइम पीरियड कितना होता है? 0.1 टू 0.14 सेकेंड इसका ये टाइम होता है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं S3 साउंड की बात कर लेते हैं। S3 साउंड की बात करते हैं। ये रैपिड फीलिंग पीरियड के दौरान प्रयुक्त होता है। ये क्या होता है? रैपिड फीलिंग पीरियड के द्वारा क्या होता है? ये प्रयुक्त होता है। ये साउंड मतलब उत्पन्न होता है। पीरियड इसका मतलब क्या होता है? पीरियड्स का मतलब क्या होता है? उत्पन्न होना होता है। ठीक है, अब बात करते हैं रैपिड फीलिंग पीरियड किसे कहते हैं? रैपिड फीलिंग जब वेंट्रिकुलर के अंदर ब्लड फील होता है तब S3 साउंड प्रयुक्त होता है। मतलब जब वेंट्रिकुलर के अंदर ब्लड फील होता है तब क्या होता है? S3 साउंड प्रयुक्त होता है। इसे क्या कहते हैं? रैपिड फीलिंग पीरियड कहते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं इसे स्टेथोस्कोप द्वारा सुनाई नहीं देता। इसे ये ना स्टेथोस्कोप द्वारा सुनाई नहीं देता, इसके अंदर ये यूज नहीं किया जाता है। ठीक है, ये क्या होता है? शॉर्ट और लो पिच साउंड होती है। ये क्या होता है? शॉर्ट और लो पिच साउंड होता है। ठीक है, अब इसका टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो कितना होता है? इसका 0.07 टू 0.10 सेकेंड इसका टाइम ड्यूरेशन होता है। अब हम लास्ट साउंड S4 यानी साउंड 4 के बारे में चर्चा करते हैं। ये क्या चौथा साउंड है, लास्ट साउंड। ठीक है, 4 नंबर साउंड है। सबसे पहला तो आपको मैंने बताया था S1 साउंड 1, S1 2 और तीसरा कौन सा? S3 और S4। S का मतलब होता साउंड और 1 का हो गया मतलब नंबर 1 साउंड, 2 का 2 हो गया, 3 का 3 हो गया, 4 का 4 का। S4 साउंड की हम चर्चा करते हैं। इस साउंड को हम सुन नहीं सकते, इस साउंड को हम सुन नहीं सकते हैं। कहने का मतलब इसकी आवाज को हम सुन नहीं सकते हैं S4 साउंड का। ठीक है, ये पैथोलॉजिकल कंडीशन के में सुनाई देता है। ये क्या होता है? पैथोलॉजिकल कंडीशन के अंदर ही सुनाई देता है। जैसे हार्ट डिजीज हो गई, मतलब हार्ट के अंदर कोई रोग हो गया, हार्ट संबंधित कोई रोग है, तभी ये साउंड सुनाई देता है। ठीक है, जब एर्टिरियल सिस्टोल और कॉन्ट्रैक्शन करती हैं तब ये साउंड उत्पन्न होता है। ये साउंड उत्पन्न कब होता है? ये मतलब एंटीरियल सिस्टोल एंड क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शन करती है तब ये साउंड उत्पन्न होता है। ये साउंड कब उत्पन्न होता है? एंटीरियल सिस्टोल वे कॉन्ट्रैक्शन करती हैं तब ये साउंड उत्पन्न होता है। S4 साउंड उत्पन्न होता है। अब बात करते हैं इसे क्या फोनोकार्डियोग्राफी द्वारा सुनाई देता है। ये किसके द्वारा सुनाई देता है? फोनोकार्डियोग्राफी द्वारा इसे सुना जाता है। इस साउंड को किसके द्वारा सुना जाता है? फोनोकार्डियोग्राफी द्वारा इस साउंड को S4 साउंड को सुना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट इसके टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो कितना होता है इसका? 0.022 से लेकर 0.04 सेकेंड के लिए इसका क्या होता है? टाइम ड्यूरेशन होता है। ठीक है, अब मेथड्स की बात करते हैं। मेथड्स ऑफ हार्ट मतलब हार्ट साउंड। अब हम मतलब हार्ट साउंड को चेक करने के लिए, मापने के लिए, ठीक है, या टाइम को देखने के लिए कौन से मेथड यूज किए जाते हैं उसके बारे में चर्चा करते हैं। इसके अंदर क्या 3 मेथड यूज किए जाते हैं। सबसे पहले मेथड की बात करें क्या सबसे पहला कौन सा? स्टेथोस्कोप मेथड है। दूसरा कौन सा है? माइक्रोफोन। तीसरा क्या है? फोनोकार्डियोग्राफी। एक बार वापिस मेथड के बारे में चर्चा कर लेते हैं। सब कितने मेथड होते हैं? 3 मेथड होते हैं। पहला की बात करें स्टेथोस्कोप, दूसरे की बात करें तो माइक्रोफोन, और तीसरा कौन सा होता है? फोनोकार्डियोग्राम होता है। क्या होता है? फोनोकार्डियोग्राम होता है। नेक्स्ट कार्डियक सिस्टम पार्ट 4 के अंदर हम इसके ब्लड सप्लाई
और नर्वस सिस्टम के बारे में चर्चा करेंगे।